अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, पाकिस्तान प्रॉपर्टी लीडर बहरिया टाउन कराची के प्लेटफॉर्म से मैं आपका होस्ट राना मेहताब नासिर आज एक नई वीडियो लेके आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक प्राइवेट प्रोजेक्ट के बारे में, जिसके लिए हमने इनवाइट किया हमारे कुलीग ही हैं, हमारे ऑफिस के यहाँ हमज़ा भाई। हमज़ा भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हमज़ा भाई? ठीक है, शुक्र। तो आज हम एक बात करेंगे AQ बाज़ार के बारे में। सबसे पहले मैं हमज़ा भाई से पूछूंगा इसका मेन गेट से फासले के बारे में। जी, ये जो AQ बाज़ार का प्रोजेक्ट है बुलकासम बिल्डर्स का, मेन गेट से अगर डिस्टेंस की बात करते हैं तो 1.5 किलोमीटर का डिस्टेंस है इसका। मेन गेट से हम जैसे ही एंटर होते हैं तो हमारे लेफ़्ट साइड पे बेगम अख्तर रुखसाना हॉस्पिटल है, उससे टर्न करके आगे एवेन्यू जो 2 है, तो उसके बिल्कुल ही पास ये टावर 7 फेसिंग कंस्ट्रक्ट होने जा रहा है। बुलकासम बिल्डर्स का प्रोजेक्ट है AQ बाज़ार के नाम से। अच्छा हमज़ा भाई, हम जैसे ही मेन गेट से एंटर होते हैं हमें कितने मिनट की ड्राइव पे हम यहाँ पहुँच जाते हैं? तकरीबन ये 2 मिनट की ड्राइव बनती है। अच्छा, उसके बाद हमज़ा भाई हमें ये बताएं, इसकी लोकेशन के बारे में बताएं कि इसकी सराउंडिंग में कौन कौन सी चीज़ें आ रही? जी, ये जो AQ बाज़ार ये थीम पार्क कमर्शियल का प्रोजेक्ट है। जी। और इसके सराउंडिंग्स में थीम पार्क आ रहा है। इसके अलावा जो प्राइवेट प्रोजेक्ट्स हैं जैसे मेगा ट्विन टावर GFS का, उसके अलावा डोमिनियन के प्रोजेक्ट्स है, डोमिनियन ट्विन टावर जो कि ग्रे स्ट्रक्चर में, उसके अलावा डोमिनियन दी ग्रैंड जो कि बहुत बड़ा प्रोजेक्ट बनने जा रहा है, वो भी इसके सामने कंस्ट्रक्ट होगा। और ये जो प्रोजेक्ट है AQ बाज़ार, इसके बिल्कुल ही एक साइड पे इम्तियाज़ सुपर मार्केट है जो कि ऑपरेशनल है, और इसके साथ AQ सुपर मार्केट है जो कि ग्रे स्ट्रक्चर में, और वो भी बुलकासम बिल्डर्स का ही प्रोजेक्ट है। अच्छा हमज़ा भाई, जो इसे बनाने जा रहे हैं माशाल्लाह हम ऑन साइड मौजूद हैं इसकी लोकेशन पे। आप देख सकते हैं, हमारा कैमरामैन आपको दिखाएगा कि इसकी डिगिंग स्टार्ट हो चुकी है और माशाल्लाह बहुत तेज़ी से काम जारी है। यहाँ 24/7 यहाँ काम हो रहा है। अच्छा हमज़ा भाई, हमें ये बताएं कि इसमें कैटेगरी कौन सी दी गई है? जी मेहताब भाई, इस तरह से है कि इसमें ग्राउंड फ्लोर, फर्स्ट फ्लोर, सेकंड फ्लोर तक शॉप्स दी गई हैं। इसके ऊपर जो है अपार्टमेंट्स के प्रोजेक्ट हैं। थर्ड फ्लोर पे ग्राउंड प्लस 1 के डुप्लेक्स अपार्टमेंट्स हैं, और फोर्थ फ्लोर पे ग्राउंड प्लस 1 के 3 बेड अकोमोडेशन के साथ अपार्टमेंट्स दिए गए हैं। अच्छा हमज़ा भाई, हमें ये बताएं इसमें जो ग्राउंड फ्लोर पे शॉप्स दी गई हैं वो उनके जो साइज़ हैं वो क्या हैं, और फर्स्ट फ्लोर पे जो दी गई हैं? इस तरह से है कि जो ग्राउंड फ्लोर फर्स्ट फ्लोर पे शॉप्स हैं इनके डिफरेंट साइज़ हैं। ये 100 स्क्वायर फीट से लेके 400 स्क्वायर फीट के बिटवीन वेरी करते हैं इनका साइज़। अच्छा हमज़ा भाई, दूसरी बात ये जो थर्ड और फोर्थ फ्लोर पे इन्होंने विलाज और पेंट हाउस दिए हैं। अगर हमारे क्लाइंट्स की काफ़ी ज़्यादा ये क्यूरीज होती है कि हम अगर इसे बुकिंग कैसे करवा सकते हैं, मसलन हमें विलाज या पेंट हाउस बुक करवाना है तो उसका प्रोसीजर क्या होगा? इसका बहुत ही आसान प्रोसीजर अगर आप बुक करवाना चाह रहे हैं। ये इस तरह से है कि डाउन पेमेंट है 25% वो आप पे करेंगे, और इसके साथ जो 25% अमाउंट है ये ऑन पोजेसन पे करना है। जो 50% अमाउंट रह जाती है वो उसकी क्वार्टरली 12 कुछ इंस्टॉलमेंट हो जाती है। ठीक है। अच्छा हमज़ा भाई, हमें ये बताएं इसके फ्लोर प्लान के बारे में बताएं कि ये ग्राउंड प्लस कितने की बिल्डिंग है, और इसको जो बनाने जा रहे हैं उनके बहरिया टाउन कराची में कौन से प्रोजेक्ट डिलीवर हो चुके हैं और कौन से अभी बन रहे हैं? हमें ये भी ये जो AQ बाज़ार का प्रोजेक्ट है ये बुलकासम बिल्डर्स का प्रोजेक्ट है। जैसे मैंने पहले बताया, ये बहरिया टाउन कराची के एक बड़े बिल्डर्स हैं। इनके बहरिया टाउन में काफ़ी ज़्यादा प्रोजेक्ट्स हैं, जैसे कि AQ बिजनेस सेंटर 1 जो मेन जिना एवेन्यू पे है, और इसका पोजेसन जो है अनाउंस किया जा चुका है। और इसके अलावा AQ मॉल एंड रेजिडेंसी जैसे मेन गेट से एंटर होते हैं उसके आपको लेफ़्ट साइड पे नज़र आते हैं, ये भी ग्रे स्ट्रक्चर में। इसके अलावा अब्दुल समद के नाम से प्रोजेक्ट है ये ऑफिस का, ये भी ग्रे स्ट्रक्चर में है। ये फिनिशिंग की हो रही है इसमें। और इसके ये सामने जो आपको नज़र आ रहा है AQ सुपर मार्केट, ये भी बुलकासम बिल्डर्स का ही प्रोजेक्ट है, और ये इस पर भी फिनिशिंग जो है ये स्टार्ट हो चुकी है। अच्छा दूसरी बात हमज़ा भाई, हमें ये बताएं जो इनमें शॉप्स दी गई हैं उनका जो ऑफिशियल रेट है वो उनके बारे में ज़रा हमें गाइड करें। इस तरह से है कि इस वक्त जो ग्राउंड फ्लोर पे रेट है 34,000 पर स्क्वायर फीट इनर शॉप का रेट है, 36,000 आउटर शॉप का रेट है इस वक्त। और फर्स्ट फ्लोर पे जो रेट है 23,000 पर स्क्वायर फीट प्राइस है, और सेकंड फ्लोर पे 18,000 पर स्क्वायर फीट रेट है। अच्छा हमज़ा भाई, जो जिन क्लाइंट ने यहाँ पे शॉप्स बुक करवाई हैं वो सेल करना चाह रहे हैं, क्या हमारे पास ऐसी ऑप्शन है जो रीसेल पे पड़ी हो? जी, हमारे पास पाकिस्तान प्रॉपर्टी लीडर्स की भी अपनी भी शॉप्स पड़ी हुई हैं जो कि प्री लॉन्चिंग रेट पे आपको मिल सकती है। जो प्री लॉन्चिंग रेट था 27,000 पर स्क्वायर फीट था ग्राउंड फ्लोर पे, और फर्स्ट फ्लोर पे 18,000 पर स्क्वायर फीट रेट था। इस रेट पे भी हमारे पास शॉप्स अवेलेबल है पाकिस्तान प्रॉपर्टी लीडर्स की, जो कि अपनी इन्वेंट्री है। अच्छा ठीक हो गया हमज़ा भाई, शुक्रिया आज के लिए आपने हमें हमारे क्लाइंट को AQ बाज़ार के बारे में इन्फॉर्मेशन दी। जियो व्यूअर्स, जैसे कि आपने देखा कि हमज़ा भाई ने बहुत अच्छी तरह से हमें इन्फॉर्मेशन दी। बाकी आप
आपकी AQ बाज़ार के हवाले से या बहरिया टाउन कराची में किसी भी किस्म की कोई भी क्यूरी हो, स्क्रीन पर हमारे नंबर दिए गए होंगे, आप उन पर रब्ता कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही काफ़ी, इजाज़त दें, अल्लाह हाफ़िज़।